Hello students, today we are going to discuss some more problems based on trigonometric functions and hyperbolic functions. And first question is, if sine of x plus iota y equal to r cos theta plus iota sine theta, then we have to prove these two parts. First is tan theta ko humne prove karna hai equal to cot x into tan hyperbolic y, and r square ko prove karna hai, it is equal to 1 by 2 times cos 2y minus cos 2x. How will you prove this? What is given to you? X sine of x plus iota y is equal to r cos theta plus, agar main isko expand karke likhu, plus r times iota sine theta. Fine. So you have to find out the value of tan theta and r square. वो कैसे निकाल सकते हैं? अगर मुझे r cos theta और r sin theta की value मिल जाए, if I come to know about the values of r sin theta and r cos theta, then if I square and add these two, I'll get r square. और अगर मैं इन दोनों को divide कर दूँ sin by cos वाली term को, we will get tan theta. So it means to solve these two things, we need to calculate the value of r cos theta and r sin theta. So what is r cos theta here? R cos theta is nothing but real part of this, and r sin theta is nothing but imaginary part of this. So we compare both sides, real and imaginary part, then we will get r cos theta and r sin theta. So to compare real and imaginary part, we have to expand this. Now what is this? Sin of a plus b ka formula, that is sin a cos b plus cos a sin b. It is equal to r cos theta plus iota r sin theta. Fine. Now, if I simplify this, what I will get? Cos iota y is nothing but cos y, and sin iota y is equal to iota times sin y. ठीक है? So we get r cos theta plus iota times r sin theta equal to this way. So from here we compare real and imaginary parts, we will get r cos theta is equal to, this is the real part on this side, it is sin x into cos y, and what is your r sin theta? That is the imaginary part, so that is nothing but cos x into sin y. Now what we need to calculate? First we have to calculate tan theta. Iske liye kya karein? In dono ko divide kar dein. That is equals to r sin theta divide by r cos theta. R sin theta kitna hai? Cos x into sin y. And r cos theta कितना है? Sin x into cos y. Now here rr cancel out, it is nothing but tan theta, and this is what? Cos x upon sin x is nothing but cot x, and sin y upon cos y is nothing but tan hyperbolic y. ठीक है? So हमारे पास क्या आ गया? Tan theta is equal to cot x into tan hyperbolic y. और check करें, हमें यही proof करना था? Yes. हमें यही प्रूफ करना था, tan theta is equals to cot x into tan hyperbolic y. ठीक है, अब सिमिलरली हमें r square की वैल्यू निकालनी है, उसके लिए क्या करें? We have this r cos theta and r sin theta, we square these two, इसका भी square कर दो, तो क्या आ जाएगा? Sin square x into cos square y, and इसका भी square करें, तो that is r square sin square theta is equal to cos square x into sin square y. Now we need r square, so we add these two terms. What we'll get? R square times cos square theta plus sin square theta. R square common ले लिया add करके, तो equal to किसके आएगा? Cos square y into sin square x plus cos square x into sin square y. Now how will you solve this? हम इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे? इट डिपेंड्स कि हमारे पास यहाँ वैल्यू क्या है जो हमें प्रूव करनी है, उस पे बेसिस पे हम इसको सॉल्व करेंगे. ठीक है, सो हेयर यू डोंट हैव साइन स्क्वायर एक्स, तो ना ही कॉस स्क्वायर एक्स है, तो हम पहले साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स को कॉस टू एक्स में कन्वर्ट कर लेते हैं. ठीक है, सो सब्स्टिट्यूट द फार्मूलाज. व्हाट विल गेट? आर स्क्वायर इनटू कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर इज 1 इज इक्वल्स टू कॉस स्क्वायर वाई इंटू साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू क्या होती है? 1 माइनस कॉस टू एक्स अपॉन 2 प्लस 1 प्लस कॉस टू एक्स बाय 2 इंटू साइन स्क्वायर वाई. कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू क्या होती है? 1 प्लस कॉस टू एक्स बाय 2.
Now, if I simplify this, 1 by 2 is common. I'll get cos square y minus cos square y into cos 2x plus 1 into sin square y, so it is nothing but sin square y plus cos 2x into sin square y. Fine. Now what we get, this is 1 by 2 times cos square y plus sin square y plus, अगर मैं ये cos 2x कॉमन लेती हूँ तो हमारे पास क्या बचेगा बाकी, दैट इज sin square y माइनस cos square y. फाइन. सो अब हम फॉर्मूलाज अप्लाई करते हैं. एज यू नो दैट cos square y माइनस sin square y इज इक्वल टू 1 एंड cos square y प्लस sin square y इज नथिंग बट दिस इज इक्वल्स टू प्लस sin square y इज इक्वल टू cos 2y. ठीक है. सो अब इन फॉर्मूलेस को अगर यहाँ यूज करें तो व्हाट विल गेट, r square इक्वल टू हाफ ऑफ दिस इज नथिंग बट cos 2y एंड प्लस cos 2x इनटू दिस, दिस इज नथिंग बट नेगेटिव ऑफ दिस, इसका मतलब sin square माइनस cos square y किसके इक्वल आएगा, माइनस. ठीक है, माइनस 1 की. फाइन. तो ये वैल्यू क्या आई, हाफ ऑफ cos 2y माइनस cos 2x, एंड यही हमें प्रूव करना. फाइन. सो लेट्स डू वन मोर प्रॉब्लम, दैट इज टेंजेंट ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई इज इक्वल टू साइन ऑफ x प्लस आयोटा y. प्रूव दैट sin 2 phi इंटू cot हाइपरबोलिक y इज इक्वल टू sin 2 थीटा इंटू cot x. अब जब भी टेंजेंट वाले क्वेश्चन आते हैं, तो मैंने आपको पहले भी बताया था, हम इसमें क्या करते हैं, देर आर टू मैथड्स टू सॉल्व दीज प्रॉब्लम्स. कैसे, हमारे पास ये गिवन है, पहली चीज़ हम क्या करते हैं, हम आयोटा को माइनस आयोटा से रिप्लेस करके पहले टैन ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई निकालते हैं. वो किसके इक्वल आएगा, साइन ऑफ, जब यहाँ आयोटा को माइनस आयोटा से रिप्लेस किया है तो यहाँ भी रिप्लेस करेंगे, इट इज़ इक्वल्स टू साइन ऑफ एक्स माइनस आयोटा वाई. Now I need sine of 2 phi and cot hyperbolic y. और यहाँ हमें क्या चाहिए, sine 2 theta. ठीक है, इसका मतलब मुझे sine या cos में इसको convert करना पड़ेगा. But यहाँ पे theta plus iota phi नहीं है, सिर्फ theta है. तो उसके लिए क्या करना है, first हमें इन दोनों terms को add, एक बार ही इनको add करना पड़ेगा, तो हमारे पास कहीं से 2 theta की formation आएगी. और अगर मैं इनको सब्ट्रैक्ट करूंगी तो 2 आयोटा फाई की फॉर्मेशन आएगी. ठीक है, तो इट मींस हमें ये ध्यान रखना है कि हमें ये चीज़ जो चाहिए वो किस टाइप की है, उसके बेसिस पे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. ठीक है, अब अगर मैं इन दोनों को एक बार ऐड करती हूँ तो ये वैल्यू किसके इक्वल होगी, साइन ऑफ एक्स प्लस आयोटा वाई प्लस साइन ऑफ एक्स माइनस आयोटा वाई. अब जो वैल्यू है वो किसकी फॉर्म में चाहिए, साइन की फॉर्म में, तो टैन को हम चेंज कर देते हैं साइन कॉस में, क्या आ जाएगा, इट इज साइन ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई अपॉन कॉस ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई प्लस साइन ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई डिवाइड बाय कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई इक्वल टू दिस साइन ऑफ एक्स प्लस आयोटा वाई प्लस साइन ऑफ एक्स माइनस आयोटा वाई. ठीक है, इसके ऊपर हम फॉर्मूला लगा देते हैं, दिस इज व्हाट, साइन सी प्लस साइन डी. साइन सी प्लस साइन डी का फॉर्मूला क्या होता है, दैट इज टू ऑफ साइन सी प्लस डी बाय टू इंटू कॉस ऑफ सी माइनस डी बाय टू. ठीक है, ये हमारा c था और ये हमने पूरे को क्या माना, d. तो sin c plus sin d का फॉर्मूला लगा दिया, 2 sin c plus d by 2 into cos of c minus d by 2. Fine. Now to solve this, we take the LCM. This is cos of theta plus iota phi into cos of theta minus iota phi, which is equals to sin of theta plus iota phi into cos of theta minus iota phi plus sin of theta minus iota phi into cos of theta plus iota phi is equal to twice of sin of, यहाँ पर iota y cancel out, so it is 2x by 2 means x
कॉस ऑफ यहाँ पर एक्स माइनस एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा और आयोटा वाई ये माइनस माइनस प्लस, तो इट इज टू आयोटा वाई बाय टू, तो ये टू भी कैंसिल आउट. फाइन. नाउ व्हाट इज इन द न्यूमिरेटर? दिस इज साइन ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई इंटू कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई प्लस साइन ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई इंटू कॉस ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई. अगर मैं इसको ए मानूं और इसको बी, सो इट इज नथिंग बट साइन ए कॉस बी प्लस साइन बी कॉस ए, है ना? तो इट इज नथिंग बट साइन ऑफ ए प्लस बी का फॉर्मूला. ए इज दिस एंड बी इज थीटा माइनस आयोटा फाई होल डिवाइडेड बाय कॉस ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई इंटू कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई इक्वल टू टू साइन एक्स इंटू cos iota y is nothing but cos y. ठीक है. सो वट वी गेट, वी गेट दैट ये वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी. सो फाइनली sin 2 theta अपॉन cos ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई इंटू कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई इज इक्वल टू टू साइन एक्स कॉस हाइपरबोलिक y. अब पहले हमने इन दोनों टर्म्स को ऐड किया था, अब इन दोनों टर्म्स को हम सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं. And if I subtract these two, what I will get? Tan theta plus iota phi minus tan theta minus iota phi is equals to sine of x plus iota y minus sine of x minus iota y. What is the use of this? क्यों कर रहे हैं? जब हमने इनको add किया था तो sine 2 theta की value आ गई. जब आप subtract करोगे तो आपके पास sine 2 phi की value आएगी. ठीक है? कैसे? Again इसको साइन में चाहिए वैल्यू, तो हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं. दिस इज साइन ऑफ दिस डिवाइड बाय कॉस ऑफ दिस माइनस साइन ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाइव अपॉन कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाइव इज इक्वल टू, अगेन यहाँ पे किसका फॉर्मूला लगेगा? अगर ये सी मान लें और ये डी, तो इट इज नथिंग बट साइन सी माइनस साइन डी विच इज इक्वल टू टू टाइम्स साइन ऑफ C माइनस डी बाय टू. C माइनस डी बाय टू माइनस साइन था इसलिए प्लस हो गया ये, इंटू कॉस ऑफ C प्लस डी बाय टू. ठीक है, यहां से आयोटा y कैंसिल आउट और यहां से x कैंसिल आउट. एंड इसको कैसे सॉल्व करेंगे? टेक द एलसीएम, वी गेट कॉस ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाइव इंटू कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाइव एंड दिस इज नथिंग बट साइन ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाइव इंटू कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाइव माइनस साइन ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाइव इंटू कॉस ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाइव इक्वल टू ट्वाइस ऑफ साइन ऑफ टू आयोटा वाई और टू कैंसिल आउट, सो इट इज आयोटा वाई इंटू कॉस ऑफ टू एक्स बाय टू. So again this 2 will be cancelled out. Now what is this? It is nothing but, agar main isko a maan lu aur isko b, so it is sin a cos b minus sin b cos a, which is nothing but sin of a minus b. So a is theta plus iota phi and b is theta minus iota phi. Theek hai? Whole divided by cos of theta minus iota phi or theta plus iota phi of cos. Ye dono values aa gayi. इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ साइन आयोटा वाई इज नथिंग बट टू आयोटा आ जाएगा साइन वाई एंड दिस इज इन टू कॉस एक्स. ठीक है, नाउ वट इज दिस? यहाँ से माइनस थीटा आएगा, वो थीटा इससे कैंसिल आउट, सो वी आर लेफ्ट विद ओनली साइन ऑफ टू आयोटा फाइव. ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस. सो टू आयोटा फाइव का मतलब आयोटा साइन टू फाइव. ठीक है, हमने क्या किया? लेट्स सी दिस. हमारे पास आया साइन ऑफ टू आयोटा फाइव विच इज इक्वल्स टू आयोटा साइन ऑफ टू फाइव, ये वैल्यू पुट की है सिर्फ. ठीक है, इनटू कॉस ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाइव इनटू कॉस ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाइव इक्वल टू टू आयोटा साइन वाई इनटू कॉस एक्स. अब ये आयोटा आयोटा कैंसिल आउट. अब जो हमें चाहिए था उसके लिए इन दोनों इक्वेशंस को यूज करेंगे. वी डिवाइड दीज टू, वट विल गेट? अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करती हूँ तो आई विल गेट साइन टू थीटा अपॉन साइन टू फाई. ये टर्म दोनों के डिनोमिनेटर में है तो वो कैंसिल आउट हो जाएगी. इक्वल टू
टू साइन एक्स कॉश वाई डिवाइड बाय टू साइन वाई कॉस एक्स. ठीक है, सो टू कैंसिल आउट. साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स इज टैन एक्स, कॉश वाई अपॉन साइन वाई इज कॉट हाइपरबोलिक वाई. सो फाइनली व्हाट वी गेट, साइन टू थीटा अपॉन साइन साइन टू फाई इज इक्वल टू टैन एक्स इंटू कॉट हाइपरबोलिक वाई. नाउ व्हाट वी नीड, हमें चाहिए क्या था, वी नीड दैट, हमें ये चाहिए था साइन साइन टू फाई इंटू कॉट हाइपरबोलिक वाई. हमें साइन टू फाई के साथ कॉट हाइपरबोलिक चाहिए था और साइन टू थीटा के साथ कॉट एक्स चाहिए था. तो ये प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे, सिर्फ उन टर्म्स को रीऑर्डर करना है जो हमारे पास आई हैं, है ना. हमें साइन टू फाई के साथ कॉट हाइपरबोलिक चाहिए तो इसको इधर ले जाओ और टैन एक्स को इधर ले आओ. सो व्हाट वी गेट, साइन टू थीटा अपॉन टैन एक्स इज इक्वल्स टू कॉट हाइपरबोलिक वाई इंटू साइन टू फाई. सो ये क्या आया, टैन ऊपर जाके क्या बन जाएगा, कॉट. सो द साइन टू थीटा इंटू कॉट एक्स इज इक्वल्स टू कॉट हाइपरबोलिक वाई इंटू साइन टू फाई. और यही हमें प्रूव करना था. फाइन, सो नाउ लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल, दैट इज इफ टैन थीटा प्लस आयोटा फाई इज इक्वल टू कॉस अल्फा प्लस आयोटा साइन अल्फा, देन प्रूव दैट. फर्स्ट पार्ट इज थीटा इज इक्वल्स टू एन पाई बाय टू प्लस पाई बाय फोर, वेयर एन इज एनी इंटीजर. एंड सेकेंड पार्ट यू हैव टू प्रूव, दैट इज ई रेज टू पार्ट टू फाइव इक्वल टू टैन ऑफ पाई बाय फोर प्लस एल्फा बाय टू. हाउ विल यू सॉल्व दिस, अगेन टेंजेंट वाली इक्वेशंस हैं, टैन ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाइव इक्वल टू कॉस एल्फा प्लस आयोटा साइन एल्फा. मैंने आपको पहले ही बताया, अगर टैन वाले क्वेश्चंस हो तो सबसे पहले हम टैन ऑफ थीटा माइनस आयोटा फाई निकालते हैं बाय रिप्लेसिंग दिस आयोटा विद माइनस आयोटा. व्हाट यू विल गेट, इट इज कॉस एल्फा माइनस आयोटा साइन एल्फा. नाउ व्हाट यू नीड, यू नीड थीटा. थीटा निकालने के लिए अगर मैं टेंजेंट टू थीटा निकालूं, देन यहाँ से टू थीटा की वैल्यू निकल जाएगी, टैन इनवर्स अप्लाई कर देंगे. नाउ टैन टू थीटा किसके इक्वल होगा, इट इज इक्वल टू टेंजेंट ऑफ थीटा प्लस थीटा, और इसमें आयोटा फाई को ऐड भी कर दो और सब्ट्रैक्ट भी कर दो. सो इट इज नथिंग बट टैन ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई प्लस थीटा माइनस आयोटा फाई. फाइन, सो इट इज वॉट, इट इज टेंजेंट ऑफ थीटा प्लस आयोटा फाई. अब इस पर फॉर्मूला लगाएंगे हम, कौन सा, इट इज योअर ए एंड दिस इज योअर बी. टैन ऑफ ए प्लस बी का फॉर्मूला, दैट इज टैन ए प्लस टैन बी डिवाइड बाई वन माइनस टैन ए टैन बी. ठीक है, ए इज थीटा प्लस आयोटा फाइव एंड बी इज थीटा माइनस आयोटा फाइव. फाइन, नाउ इनकी वैल्यू पुट कर दो. इसकी वैल्यू क्या है, दैट इज कॉस अल्फा प्लस आयोटा साइन अल्फा. So this cos alpha plus iota sin alpha. And what is the value of this? This is cos alpha minus iota sin alpha. Whole divided by 1 minus, what is this? Cos alpha plus iota sin alpha ko we can write as cis alpha. ठीक है? And this is nothing but cis of minus alpha. ठीक है? और अगर मैं इन दोनों को multiply करती हूँ, this is nothing but multiplication of these two. सो इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन क्या आएगी, इट इज ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, दैट इज नथिंग बट सिस ऑफ एल्फा इंटू सिस ऑफ माइनस एल्फा. इसको डायरेक्टली भी कर सकते हैं हम, क्या आ जाएगी वैल्यू, पहली बात न्यूमिरेटर में ये कैंसिल आउट, वी गेट दिस एज टू कॉस एल्फा डिवाइड बाय वन माइनस, वॉट इज दिस, सिस में अगर दो टर्म्स हों तो उन दोनों के एंगल्स आपस में क्या हो जाते हैं, ऐड. अगर प्रोडक्ट में हो तो इनके एंगल्स आपस में क्या होंगे, ऐड. So this alpha plus minus of alpha, that is equals to zero. It means it is one minus cos of zero. Or cis zero kitna hota hai? Cis zero matlab cos of zero plus iota sin of zero. And cos zero pe one, sin zero pe zero. So it is nothing but one.
इट मीन्स आर वैल्यू इज इक्वल टू 2 cos अल्फा अपॉन 1 माइनस 1. सो दिस 2 cos अल्फा अपॉन 0. इट मीन्स tan 2 थीटा इज इक्वल टू इनफाइनाइट. है ना, इन्फिनिटी वैल्यू आई. और इन्फिनिटी वैल्यू कब होती है टेंजेंट की? दैट इज इक्वल टू पाई बाय 2. फाइन. नाउ tan इज अ पीरियोडिक फंक्शन विद पीरियड पाई. सो 2 थीटा इज इक्वल्स टू एन पाई प्लस पाई बाय 2, वेयर एन इज एनी इंटीजर. ठीक है. सो अब थीटा चाहिए था इसलिए इस 2 से भी डिवाइड कर दिया. एन पाई बाय 2 प्लस पाई बाय 4, वेयर एन इज एनी इंटीजर. और यही आपको पहला पार्ट प्रूफ करना था. ठीक है, फर्स्ट पार्ट में हमें यही प्रूफ करना था. नाउ द सेकेंड पार्ट, यू नीड ई रेज टू पार्ट 2 5. सो इसके लिए हम क्या करते हैं, वी विल फाइंड आउट टैन 2 5. ठीक है, पहले हमने टैन 2 थीटा सॉल्व किया था, बट अब हम सॉल्व करेंगे टेंजेंट ऑफ 2 i 5. वो किसके इक्वल होगा? टेंजेंट ऑफ थीटा प्लस आयोटा 5 माइनस थीटा माइनस आयोटा 5. कैसे? 2 i 5 को हम लिख सकते हैं आयोटा 5 प्लस आयोटा 5. इसमें हमने थीटा को ऐड भी कर दिया और सब्ट्रैक्ट भी कर दिया. नाउ इन दोनों को कंबाइन किया तो दैट इज थीटा प्लस आयोटा 5. एंड इन दोनों में से हमने माइनस साइन पहले कॉमन ले लिया तो बाकी क्या बचा? थीटा माइनस आयोटा 5. सो 2 i 5 कैन बी रिटन एज दिस. नाउ आई अप्लाई द फॉर्मूला. इट इज नथिंग बट टैन ऑफ थीटा प्लस आयोटा 5 माइनस टैन ऑफ थीटा माइनस आयोटा 5 डिवाइडेड बाय 1 प्लस क्या आएगी वैल्यू? इट इज टैन ऑफ थीटा प्लस आयोटा 5 इंटू टैन ऑफ थीटा माइनस आयोटा 5. फाइन. नाउ इसकी वैल्यू कितनी है? इट इज कॉस अल्फा प्लस आयोटा साइन अल्फा. एंड दिस इज कॉस अल्फा माइनस आयोटा साइन अल्फा. ठीक है, होल डिवाइडेड बाय अगेन 1 प्लस. दिस इज सेम थिंग जो हमने पीछे सॉल्व की थी. इसकी वैल्यू कितनी आई थी? 1. आई कैन डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट हियर और यू कैन सिंप्लीफाई दिस अगेन. ओके, मैंने पीछे सॉल्व की थी इसलिए मैं डायरेक्टली यूज कर रही हूँ. नाउ अगर मैं इसको सॉल्व करूँ, दिस कॉस अल्फा विल बी कैंसिल आउट विद दिस. एंड वॉट इज इन द न्यूमिरेटर नाउ? आयोटा साइन अल्फा माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस. सो दिस 2 i साइन अल्फा डिवाइड बाय 2. सो दिस विल बी कैंसिल आउट. फाइन. सो वॉट वी गेट? वी गेट टेंजेंट ऑफ 2 i 5 is equal to iota sin alpha. अब इसको solve करने के लिए हम इसको पहले simplify करेंगे. This is nothing but iota times tan hyperbolic 2 5. मुझे e raised to power 2 5 की value चाहिए. पहले तो ये iota cancel out. e raised to power 2 5 कैसे आएगा? tan hyperbolic किसके equal होता है? e raised to power 2 5 minus e raised to power minus 2 5 डिवाइड बाय e रेज टू पार 2 5 प्लस e रेज टू पार माइनस ऑफ 2 5 इक्वल टू साइन अल्फा अपॉन 1. नाउ e रेज टू पार 2 5 निकालना है तो कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दो. मतलब न्यूमिरेटर प्लस डिनोमिनेटर अपॉन न्यूमिरेटर माइनस डिनोमिनेटर. और जो चीज़ आपने इस साइड अप्लाई की है वही हम इस साइड भी अप्लाई करेंगे. प्लस 1 एंड दिस इज साइन अल्फा माइनस 1. ठीक है. सो व्हाट वी गेट फ्रॉम हियर? ये टर्म इससे कैंसिल आउट एंड दिस टर्म विल बी कैंसिल आउट विद दिस. सो व्हाट वी गेट? दिस इज 2 e raised to power 2 5 डिवाइड बाय माइनस ऑफ 2 e raised to power -2 5 विच इज इक्वल्स टू 1 प्लस साइन अल्फा एंड 1 साइन अल्फा माइनस 1. 1 प्लस साइन अल्फा को मैं क्या लिख सकती हूँ? आई कैन राइट 1 एज कॉस स्क्वायर अल्फा बाय 2 प्लस साइन स्क्वायर अल्फा बाय 2 एंड साइन अल्फा एज 2 साइन अल्फा बाय 2 कॉस अल्फा बाय 2. इसीलिए मैंने यहाँ भी एंगल अल्फा बाय 2 लिया क्योंकि ये अल्फा है तो इसको साइन 2 ऑफ थीटा की तरह फार्मूला लगाएंगे तो क्या आएगा? 2 साइन अल्फा बाय 2 कॉस अल्फा बाय 2. सिमिलरली इन द डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में से माइनस साइन अगर कॉमन ले लें तो ये 1 को क्या पुट किया हमने? कॉस स्क्वायर अल्फा बाय 2 प्लस साइन स्क्वायर अल्फा बाय 2 एंड माइनस साइन अल्फा बाय अल्फा को क्या पुट करेंगे? 2 साइन अल्फा बाय 2 इंटू कॉस अल्फा बाय 2. अब ये जो माइनस साइन आया वो इसके साथ कैंसिल आउट, 2 भी कैंसिल आउट. ठीक है.
सो बचा गया फाइनली हमारे पास e रेस टू पावर 2 pi, और ये माइनस 2 pi ऊपर चला जाएगा तो प्लस 2 pi इज इक्वल टू व्हाट इज दिस, इट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2 ab, सो इट इज नथिंग बट कॉस अल्फा बाय 2 प्लस साइन अल्फा बाय 2 द होल स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में इट इज कॉस अल्फा बाय 2 माइनस साइन अल्फा बाय 2 द होल स्क्वायर. ठीक है, नाउ इट इज इक्वल टू e रेस टू पावर 4 pi. Now take the square root, you will get e raised to power 2 phi equal to cos alpha by 2 plus sin alpha by 2 whole divided by cos alpha by 2 minus sin alpha by 2. अब जो आंसर चाहिए वो tan की फॉर्म में, तो उसके लिए क्या करें, इसको tangent की फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम cos alpha by 2 से numerator और denominator को डिवाइड कर देते हैं. डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, cos alpha by 2 by cos alpha by 2 प्लस साइन अल्फा बाय 2 डिवाइड बाय कॉस अल्फा बाय 2. सिमिलरली हियर न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को डिवाइड किया है, तो ये क्या बन जाएगा, माइनस साइन अल्फा बाय 2 अपॉन कॉस अल्फा बाय 2. नाउ व्हाट इज दिस, इट इज ई रेज टू पावर 2 pi इक्वल टू 1 प्लस टैन अल्फा बाय 2 अपॉन 1 माइनस टैन अल्फा बाय 2. सो दिस इज नथिंग बट 1 we can write as tan pi by 4 plus tan alpha by 2 upon 1 minus, यहाँ भी हम लिख सकते हैं 1 into this which is tan pi by 4 into tan alpha by 2. So it is nothing but tangent of pi by 4 plus alpha by 2, and this you have to prove. This is all about this chapter. Thank you very much.